السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. محترم حضرات، یہ سیرت پر لگاتار پروگرام چل رہا ہے اور آج اس کا 22 درس ہے. ہم نے آپ سے کل جو بات کہی تھی وہ یہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچ گئے تو مدینہ پہنچنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے کیا چیزیں کی اور پورے معاشرے کا کیا معائنہ کیا. میں نے اس میں تین باتیں بیان کی آپ سے کہ اللہ کے رسول نے سب سے پہلے مہاجر اور انصار یعنی مکے کے لوگوں اور مدینہ کے لوگوں کو بھائی چارگی میں جوڑا، ایک بات. دوسری چیز، اللہ کے رسول نے جو علاقے کے یہودی لوگ تھے جو اپنا ایک اثر رسوخ رکھتے تھے ان سے آپ نے پرومس کیا، معاہدہ کیا. اور تیسرا کام آپ نے کیا ہے کہ مسجد نبوی کی تعمیر کی. یہاں تک بات ہوئی تھی نا. ہم آج انشاءاللہ دو باتیں بیان کریں گے آپ سے. سب سے پہلی بات، یہ جو بات کہہ رہا ہوں، یہ پوری سیرت جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے، رکھنا ہم چاہ رہے ہیں، چند اس کے وجوہات، اس میں سے ایک آج وجہ آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، لہذا آپ اس کو بہت غور سے سنیں. یہ جو مکے سے لوگ آئے اور مدینہ کے لوگ، مدینہ کو ہم انصار کہتے ہیں، ان کو ہم مہاجر کہتے ہیں، یہ مہاجر اور انصار کے درمیان میں اللہ کے رسول نے جو اتنا ملاپ پیدا کر دیا اور لوگوں کو اندر سے بدل کے رکھ دیا، وہ کیا چیز تھی، کیسے ایسا ہوا. قرآن مجید میں جہاں پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی ہے کہ اللہ ایک ایسا نبی بھیج اس ہمارے خاندان سے کہ جو لوگوں کے سامنے قرآن مجید کی تلاوت کرے، لوگوں کو حکمت کی طرف بلائے، اور تیسری اس میں جو آیت ذکر کی وہ یزکیہم، اور لوگوں کا اندر سے تزکیہ کرے. کیا کرے؟ تزکیہ کرے. تزکیہ کے اصل معنی سمجھ لیے، یہ جو آج ہمارے پاس صوفیاء کرام ہیں، چاہے وہ بریلوی ہوں چاہے دیوبندی ہوں، یہ سب بھی تزکیہ ہی کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو، کیونکہ میں کوئی بات دل میں نہیں رکھتا، جتنا ان لوگوں کا طریقہ کار ہے کوئی رسول اکرم سے ٹیلی نہیں کرتا. بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا کچھ، ہمارے والد صاحب بہت شعر پڑھتے تھے نا، بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا کچھ، نہ سمجھے خدا کرے کوئی. یہ ایک حقیقت ہے. ابھی مثال کے طور پر اشتہار آ رہا ہے کہ صاحب مراقبے کی نشست ہوگی، کہیں سے ثابت نہیں، کہیں اللہ کے رسول نے کبھی صحابہ کو بلا کر مراقبہ نہیں کیا. میں نہیں کہہ رہا ہوں ناجائز ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن میں اتنا بڑے وسوخ سے کہہ رہا ہوں یہ طریقہ رسول نہیں ہے. مولانا منظور صاحب نعمانی رحمت اللہ علیہ، مولانا رائے پوری رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ بھی ہیں، ان سے مرید بھی ہیں. مولانا نے یہ سوال ان کے سامنے رکھا کہ مولانا یہ بات دل کو لگتی نہیں ہے، کیا یہ جو آپ لوگ طریقہ بتاتے ہیں کہ اتنی مرتبہ یہ تسبیح پڑھو، پھر ذکر کرو، پھر لا الہ الا اللہ دور دور پڑھو، اور جو یہ اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے. یہ مولانا منظور نعمانی نے کس کے سامنے رکھی؟ مولانا رائے پوری رحمتہ اللہ علیہ، بہت بڑے بزرگ آدمی ہیں. رائے پوری رحمتہ اللہ علیہ نے جو جواب دیا وہ ایک حد تک جواب ہے. رائے پوری رحمتہ اللہ علیہ نے کہا کہ بھائی یہ طریقہ علاج ہے، مقصد نہیں ہے. ہم جو مراقبہ کرا رہے ہیں، ہم جو تسبیح پڑھا رہے ہیں، یہ ایک طریقہ ہے انسان کو اندر سے بدلنے کا. انہوں نے یہ جملہ نہیں کہا کہ منظور صاحب یہ طریقہ رسول اکرم کا ہے، یہ نہیں کہا. وہی بات میں بھی کہہ رہا ہوں آپ سے، رسول اکرم کا کیا طریقہ تھا اندر سے بدلنے کا، وہ بات میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. دیکھیں، ایک ہے، بہت غور سے سنیے گا، آج بات بہت اہم ہے، اور یہ پوری سیرت میں جو 80-90 جتنی بھی تقریر ہوں گی اس میں سے ایک بات مجھے یہ آپ کے سامنے رکھنی ہے.
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर हम पूरी सीरत को बहुत गहराई से मुताला करते हैं, आपने अखलाक के जरिए अंदर से बदलने की फिक्र की है, इबादत के जरिए रब से करीब किया है, दोनों अलग अलग बातें हैं। आप देखें इसी महफिल में हम ही लोगों में से ऐसे लोग बैठ हो सकते हैं बहुत पाबंदी से नमाज पढ़ रहे हैं, बहुत पाबंदी से बैठ करके जिक्र कर रहे हैं, अपने बाजू वाले से हमारी बोलचाल नहीं है, ये क्या है? अगर ये इबादत हमारी सही माने में इबादत हम समझते तो ये अंदर से हमको बदलना चाहिए था। पता चला इबादत इंसान को रब से करीब तो कर सकती, अंदर से आप बदल नहीं सकते हैं। बदलेंगे कब? जब आपके अखलाक बदलेंगे। अल्लाह के रसूल ने दोनों सिस्टम अख्तियार फरमाया। अंदर से बदलने के लिए ये जो सहाबा को, मुहाजिर को और अंसार को मिला करके आपने ऐसा खड़ा कर दिया कि दुनिया दंग रह गई, फिर परवरदिगारे आलम की मदद उसमें शामिल हुई, लेकिन हकीकत में अखलाक के जरिए। वो अखलाक क्या है उसमें से चंद की पॉइंट में आज आपके सामने रख रहा हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारे की सारी जितनी हदीसें अब मैं नकल करने जा रहा हूं सब मदीना में आपने फरमाई है, सब मदनी है तकरीबन। आपने फरमाया कि ऐ लोगों, यानी अपने सहाबा से कहा कि सहाबा जब तुम मिलो तो आपस में सलाम किया करो, चाहे तुम उसको पहचानते हो और चाहे नहीं पहचानते हो। देखने में छोटी सी बात है, आप समझते हैं कि इससे क्या होता है। कोई कितना बड़ा भी आपका दुश्मन हो और आप सिर्फ सलाम करने की पाबंदी कर लें, दुश्मनी खत्म होनी ही होनी है। कितने दिनों जवाब नहीं देगा, जब गुजरे आप सलाम करें उसको, जब गुजरे आप उसको सलाम करें, अंदर से खत्म हो जाएगा बंदा वो। ये दिल बदलेगा, नमाज पढ़ रहा है, नमाज पढ़ रहा है, दुश्मनी कर रहा है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के रसूल ने अखलाक से बदला है, उसको हमने छोड़ दिया है। हम चाह रहे हैं कि 10 मरतबा तस्बीह पढ़ लें और हमारे अंदर ये चीज पैदा हो जाए, नहीं होनी है पैदा। अगर ये बात होती तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अखलाकियात की तालीम छोड़ने के बजाय लोगों को बैठा देते मस्जिदों में, कैसा है सुभान अल्लाह पढ़ते रहो, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते रहो, अंदर से बदल जाओगे, नहीं बदलोगे। तरीके रसूल अकरम सबसे ज्यादा कामयाब है। दूसरा तरीका भी हो सकता है, मिसाल के तौर पर आप बीमार होते हैं, अल्लाह के रसूल ने भी बीमारी का इलाज बताया है। इसमें जितने लोग बैठे हैं आप ईमानदारी से बताएं, मैं अपने आप को मिला करके, अल्लाह के रसूल ने बुखार से जैसे अपने आप को बचाने की फिक्र की, कौन बता सकता है इसमें आपने अपना तरीका इस्तेमाल किया कि नहीं किया है? अरब में जब बहुत तगड़ा बुखार होता है तो खूब ठंडे पानी से नहलाते हैं, बताओ कौन नहाता ठंडे पानी से? यहां कोई नहाता नहीं, नहाता। पता चला तरीके अलग हो सकते हैं। आप पैरासीटामॉल खाते हैं बुखार के लिए, लेकिन कभी भी ये समझकर नहीं खाते कि पैरासीटामॉल खाते हैं, खाएंगे तो बुखार भी ठीक हो जाएगा और सवाब भी मिलेगा। नहीं, सवाब नहीं मिलना है, बुखार ठीक होना है। सवाब तो उस वक्त मिलता है जब ठंडे पानी से नहा करके अल्लाह के रसूल की बात अमल करते, तब सवाब मिलता, बुखार भी उतरता। लेकिन हम चूंकि उस लाइन के नहीं है लिहाजा हमको वो समझ में नहीं आती बात, हम पैरासीटामॉल पर डिपेंड है। नाजायज नहीं है पैरासीटामॉल खाना, लेकिन पैरासीटामॉल पर कभी भी आप ये नहीं कह सकते कि पैरासीटामॉल खाने से आपको सवाब मिलता है, बुखार आपका ठीक हो सकता है। तरीका अलग हो सकता है जाती तौर पर, इबादत में नहीं जाती तौर पर, लेकिन उसके बावजूद भी तरीके रसूल अकरम से बेहतर कोई तरीका होता नहीं है। अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इस पर एक बड़ी अच्छी बहस की है, वो इत्तेफाक से मुझे याद आ गई। ये जितनी सुन्नतें हैं, गौर से सुनिएगा बात को, अगर आप इसको पकड़ ले गए तो समझिए कि काफी हद तक हम अपनी बात समझा ले गए। ये जितनी सुन्नतें हैं जात कर जो अल्लाह के रसूल से जात से ताल्लुक रखती है, जो इबादत से ताल्लुक रखती है, उसमें तो आप और हम चू चरा कर ही नहीं सकते, उसमें कुछ गुंजाइश ही नहीं है। जिन सुन्नतों का ताल्लुक आपकी जात से होता है उसमें एक तरीके सुन्नत है, एक मकसद सुन्नत है। नहीं समझे? दांत की सफाई मकसद है,
तरीके रसूल अकरम मिसवाक है। एक आदमी उंगली से कोयला लगाकर मंजल लगा करके दांत साफ कर रहा है, मकसद रसूल को का सवाब मिलेगा, तरीके रसूल का सवाब नहीं मिलेगा। तरीके रसूल का सवाब कब मिलेगा? जब तरीके रसूल पर अमल किया जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं मकसद का सवाब मिल जाएगा। अल्लाह के रसूल सर में कंघी करते थे, मैं सारी चीजें बात जाती तौर पे कह रहा हूं। अल्लाह के रसूल सर में कंघी करते थे, मकसद होता था कि बाल सुलझे रहे। एक आदमी कंघी के बजाय अपने हाथों से यूं यूं करके अपने बालों को सचाता है कि सीधा रहे, उलझा नहीं रहे। उलझाना जो, सीधा रखना जो मकसद है बाल का, वो तो हासिल हो जाएगा, लेकिन तरीके रसूल कंघी है। जब तक आप कंघी से नहीं करेंगे, तरीके रसूल का सवाब नहीं मिलेगा। बात समझे मेरी? ऐसे ही जितने भी आप तरीके अपने आप को बदलने के ईजाद करें, हो सकता है आप मकसद में कामयाब हो जाए, लेकिन तरीके रसूल का सवाब नहीं मिलना है। तरीके रसूल का सवाब उसी वक्त मिलना है जब तरीके रसूल अख्तियार किया जाएगा। आप मिसवाक करें, दो सवाब मिलेगा। तरीके रसूल के अख्तियार करने का सवाब मिलेगा, मुंह की सफाई करने का सवाल मिलेगा, मकसदियत का सवाब मिलेगा तरीके रसूल में। अपनी बात समझा पा रहा हूं आपको कि नहीं? कपड़ा हम पहन रहे हैं, मकसद क्या है? सतर ढका रहे। सतर ढका रहने का सवाब आपको हर हाल में मिलेगा, लेकिन जैसे अल्लाह के रसूल ने कपड़ा पहना वो सवाब नहीं मिलता था जब तक कि उस कपड़े को आप अख्तियार नहीं करेंगे। बात समझे मेरी? अच्छा, अब इंसान के बदलने के लिए अल्लाह के रसूल ने क्या तरीका अख्तियार किया, उसमें से मैंने पहली बात आपकी फरमाई छोटी सी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सलाम करो चाहे तुम उसको पहचानते हो या नहीं। हमारी आज आदत क्या, हम क्यों नहीं बदल रहे हैं? मौलाना साहब सिराज साहब हमारी जान पहचान के अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, एक दूसरा मुसलमान हमारे सामने से गुजरा, हम सलाम ही नहीं कर रहे उसको। क्यों? हम उसको जानते ही नहीं। अरे भाई, ये जानना काफी है कि वो मुसलमान है, ये जरूरी नहीं कि वो कौन है, ये नहीं जानना जरूरी। ये जानना जरूरी है कि ये मुसलमान है, लिहाजा सलाम अगर आप करेंगे आप अंदर से बदलेंगे। हमने क्या किया? हुजूर के तरीके के खिलाफ अख्तियार कर लिया। पहचानेंगे तो सलाम करेंगे, नहीं पहचानेंगे तो सलाम नहीं करेंगे। देखिए, एक आदमी दाढ़ी मुंडाए हुए, पता ही नहीं चल रहा मुसलमान है, उसको तो ठीक है आप नहीं करें, लेकिन एक आदमी शक्लो शबाहत से मालूम आ रहा है कि ये मुस्लिम, आपको लाजिम है कि आप उसको सलाम करें। अगर ऐसा करना शुरू कर देंगे, वो जो दुश्मनी आपकी है वो अंदर से अपने आप खत्म हो जाएगी। एक की पॉइंट आपको बताया। अच्छा, दूसरे सुनिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया वसलुल अरहाम, रिश्तेदारियों को जोड़ो। आज हमारा क्या मामला है? मौलाना सिराज साहब बहुत अच्छी तकरीर करते हैं, भाई से लड़ाई, बहन से लड़ाई, घर में लड़ाई, यहां बहुत अच्छे बने हुए हैं, ये नहीं चलेगी गाड़ी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि फिर जोड़ने की बात में आपने फरमाया कि जो तुमसे कट रहा है उससे जुड़ो। हम उससे जुड़ते हैं, हम कोई साहब बीमार हुए देखने आए, लिहाजा हम भी देखने चले गए। आप हमारी बेटी की शादी में शरीक हो गए, हम आपकी बेटी की शादी में शरीक हो गए, ये तो बदला है। आप हमारी बेटी की शादी में नहीं आए जानबूझ करके, हमको मालूम हो आपकी बेटी की शादी आपने काट दी, हम जाएंगे, ये हुआ असल जोड़ना। ये हुजूर ने इसको जोड़ने की बात फरमाई, कहा ये क्या बात है कि वो तुम वो भी कर रहे हो तुम भी कर रहे हो, ये तो बदला आपस में लो। तुम हमको देखने आए बीमार हुए, हम तुमको देखने, हम बीमार हुए थे आप नहीं आए थे, अब आपकी बीमारी की इत्तला मिली है, हुजूर ने फरमाया है कि नहीं साहब ये ऐसी जगह पे जुड़ना, ये जुड़ने का माना है। जब तक इस किस्म से नहीं करेंगे नहीं बदलेंगे। ये हमारे सर पे टोपियां सिर्फ बताती रहेंगी लेकिन अंदर से बदलेंगे नहीं। हम अंदर से बदलने का तरीका तरीके रसूल अकरम ही है। दूसरी बात, छोटी छोटी बातें हैं और सुनिए। आपने फरमाया ला यदखुलुल जन्ना मन काना या मन ला या मनु जारहु बवायकहु। आपने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की रवायत है कि कोई भी आदमी जन्नत में दाखिल ही नहीं होगा। ये कौन कह रहा है? अल्लाह के रसूल कह रहे हैं। जो अल्लाह के बताने के बाद बोलते हैं, कुरान कहता है वमा यंतिकु अनिल हवा, ये अपनी मर्जी से नहीं बोलता बंदा,
बल्कि जब अल्लाह बोलता है बोलो तो बोलता है। लिहाजा इसीलिए वो कहता है कि जब तुम रसूल की इताअत करते हो तो मेरी इताअत करते हो, क्योंकि हकीकत में आपने रसूल की इताअत नहीं अल्लाह की बात मानी है। लिहाजा अल्लाह ने ये बात कह दी कि मैं युति अल्लाह व रसूला फकद फाज़ फौज़न अज़ीमा। हालांकि सिर्फ कहना चाहिए था मैं युति अल्लाह रसूल, रसूल की इताअत का मतलब ही अल्लाह की इताअत होती है। अल्लाह के रसूल फरमाने जन्नत में नहीं दाखिल होगा वो बंदा जिसका पड़ोसी उसके शर से महफूज नहीं है। आप पड़ोसी हैं, हम पड़ोसी हैं, हमको बाहर जाना है, हमारे घर में जवान बेटी है, बहन है, बीवी है, हमको आपकी तरफ से खतरा लगा है कि यार ये आदमी अच्छा नहीं है। आपने फरमाया जन्नत में नहीं जाएगा, ये बंदा जन्नत में नहीं जाएगा। आपको मालूम है कुछ चीजें ऐसी हैं अखलाकियात में कि आप कितनी भी इबादत करें माइनस में खड़े रहेंगे। दूसरी हदीस पेश कर रहा हूं, अल्लाह के रसूल के सामने एक औरत के बारे में जिक्र किया गया, अल्लाह के रसूल नमाज भी पढ़ती है फर्ज और तहज्जुद भी पढ़ती है, ज़कात भी देती है, सदका भी करती है, हज भी करती है, उमरा भी करती है, बाजू वाले को फुल सताती है। आपने फरमाया फहिया फिन्नार जहन्नम में जाएगी। तहज्जुद फर्ज सदका ज़कात हज उमरा बचा नहीं पाया, नहीं बचा पाएगा। ऐसा नहीं है कि सवाब नहीं मिला, सवाब मिला, ये भी पक्की बात, ये भी पहले से आप समझ लें। एक नेकी भी आप करते हैं तो उसका सवाब आपके अकाउंट में आता ही आता है, सवाल होता निकाला कितना है। भाई आप बैंक में 10 पैसा जमा करें, आपका अकाउंट बताएगा ना कि 10 पैसा जमा किया। इससे कोई बात नहीं कि 10 लाख जमा करो तभी बताए, 10 पैसा भी बताएगा जमा किया, लेकिन 5 लाख निकाल करके जो माइनस में खड़ा हो वो भी तो बताएगा। उसका नाम ही बैलेंस शीट है, बैलेंस करती है आपको, आप डिसबैलेंस नहीं हो। जमा करने वाला देख रहे हैं आंख बंद करके, क्या बात बहुत जमा किए ना 10 लाख, अरे निकालने वाला देखो निकाले कितना इसमें से, उसके बाद पता चलेगा खड़े कहां हैं। ऐसे ही ये बाद हुकूकुल इबाद ऐसे हैं कि ये रोजा नमाज के सारे सवाब के होने के बावजूद भी उठा करके नीचे गड़े में गिरा देते हैं। अल्लाह के रसूल फरमा रहे इसी बात को फरमा रहे कि जन्नत में दाखिल नहीं होगा। ये बातें सहाबा को समझ में आ गई थी, अंधे बदल गए। वो हमको क्या हो रहा है, हम ये समझ रहे हैं हम रोजा कर रहे हैं, नमाज कर रहे हैं, तहज्जुद पढ़ रहे हैं, मामला अपना निकल गया। नहीं निकलेगा, खुदा की कसम नहीं निकलेगा, जब तक कि अल्लाह के रसूल के इस तरीके को पूरी तरह। दूसरी भी हदीस है, एक सहाबा के बारे में पूछा, अल्लाह रसूल फर्ज नमाज पढ़ती है तहज्जुद वगैरह नहीं पढ़ती, रोजा रखती है नफली रोजे नहीं रखती, ज़कात देती है दरमियान में खर्चा वर्चा नहीं करती, एक मर्तबा दे दी, हज करती है उमरा वगैरह नहीं करी, लेकिन पड़ोसी बहुत खुश है उससे। आपने फरमाया सही अकल जन्ना जन्नत में जाएगी, ये जन्नत में जाएगी। उसके बारे में फरमाया जो तहज्जुद पढ़ रही थी जहन्नम में जाएगी। अल्लाह के रसूल ने बदलने का ये सिस्टम अख्तियार फरमाया। आगे सुनिए, आपने फरमाया ला तबागज़ू, ऐ लोगों आपस में बुग्ध नहीं रखो। ईमानदारी से बताएं कितना बुग्ध हम लेके बैठे हुए हैं, किसके किसके बारे में बुग्ध लेके बैठे हैं, कितनी कितनी बदगुमानियां लेके बैठे हैं। जैसे कोई आदमी पाखाना लेकर के नमाज पढ़े, जेब में पाखाना रखे हुए पैकेट और नमाज पढ़ रहा है, यही हमारी कैफियत। ये पैखाने से ज्यादा नापाक चीजें हैं, पाखाना तो जिस्म को नापाक करता है, ये बुराइयां दिल को नापाक करती। और आपने क्या फरमाया, अला लोगो होशियार हो जाओ, इन फिल जिस्मी मुज़गा, फिर एक मदीस ना इन फिल जसदी मुज़गा, कि जिसमें छोटा सा लोथड़ा है, इजा फसदत फसदत जसदु कुल्लु, क्या कहते ये बीमार होता ना पूरा जिस्म बीमार होता है, वैजा सलुहत सलुहत जसदु कुल्लु, और अगर दिल ठीक हो जाता है तो पूरी बॉडी सही हो जाती है। वो जो पखाना आप पैकेट में रखे हुए हैं वो थोड़ी देर का है, ये आपको अंदर से खराब कर रहा है। अल्लाह के रसूल ने लोगों बुग्ध, सहाबा में बुग्ध नाम की चीज ही नहीं थी, अल्लाह के रसूल ने कह दिया, वो अंदर से उन्होंने बुग्ध को निकाल करके फेंक दिया। अल्लाह के रसूल ने कह दिया कि साहब बुग्ध नहीं करने का है।
एक सहाबिया हैं, उनके शौहर बड़े गिड्ढे, गिड्ढे मालूम होता ना, छोटे, वो अपने दरवाजे पे खड़ी थी, शौहर अपने दोस्तों के साथ आ रहा था, इन्हें सबसे गिड्ढे, वो जरा लंबे चौड़े हैंडसम लोग थे, इनको देखते ही अपने शौहर से नफरत हो गई कि यार ये तो आप अच्छा, मतलब हैंडसम ही नहीं है, अब देखिए सही यदि से पक्की पक्की। आकर अल्लाह के रसूल से कहा कि मेरा इनसे छुटकारा करा दीजिए, मेरा इनसे छुटकारा करा दीजिए। हुज़ूर ने फरमाया भाई जी कहा कि जब मैंने उनको देखा तो मेरे दिल में अब उनके लिए नफरत हो गई है, मैं एक सहाबी से नफरत लेकर के नहीं रहना चाहती हूं, आप मेरा उनका छुटकारा करा दें, जो उनकी मेहर है मैं देने के लिए तैयार हूं, मेहर ले लें, हमको छोड़ दें, क्योंकि वो शोहर नहीं रहेंगे, हम उनसे नफरत नहीं करेंगे, नफरत भी रखें और मुसलमान भी बने रहें और बीवी भी बने रहें। आपने तो फरमाया कि बुग्ध नहीं रखना, लिहाजा मुझका इनका छुटकारा करवा दिया, छुटकारा करवा दिया। वो कितनी नेक औरत थी जो अपने दिल की बात अल्लाह के रसूल से कही कि रसूल इस बुनियाद पर मेरे दिल में इनके लिए जो मोहब्बत थी वो किससे बदल गई है, नफरत से बदल गई है, लिहाजा मेरा इनका गुजारा अगर होगा तो नफरत के साथ होगा, और आपका फरमाना है कि आपस में नफरत नहीं करना है, लिहाजा मेरा इनका छुटकारा करा दीजिए। फिर आपने फरमाया कि लोगो वला तहासदु, हसद नहीं करो, क्या करो, हसद नहीं करो। कितना हसद है, अरे एक आदमी का अच्छा कपड़ा देख लेते हैं अंदर से जलस, गाड़ी देख लेते हैं, घर देख लेते हैं, इतनी अंदर से प्रॉब्लम है जिसका कोई जवाब नहीं है। कभी ईमानदारी से हम सबसे पहले अपने आप को कहें, किसी की अच्छी गाड़ी देख करके कभी हमने दुआ की कि अल्लाह ताला इसको और इससे अच्छी गाड़ी इनायत फरमा दे मुसलमान के लिए, कभी की हमने? ईमानदारी से बताया, मैं अपने आप को पहले कह रहा हूं, किसी का अच्छा घर देख करके अल्लाह इसके घर में बरकत अता फरमा दे, कभी किया है? ये क्या चक्कर है? ये वही चक्कर है कि हसद हमको कराने नहीं देता, और हसद की इतनी इतनी कैटेगरीज है ना कि यू कांट बिलीव। अभी देखें इम्तिहान आएगा, चचाजात भाई बहन लोग इम्तिहान में पास होंगे, अच्छे नंबर से पास होंगे, भाई भाई के लड़के। अब एक भाई का लड़का अच्छा नंबर ले लिया, मिसाल दे रहा हूं, एक भाई का लड़का अच्छा नंबर ले लिया, अब वो अपने चाचा से कहता है या चाची से कहता है कि चाची मैं 80% लिया, चाचा क्या बोलते हैं? अगर हसद है, हाँ इस बार नकल खूब हुई है। ये क्या है? ये हसद को दूसरा सेंटेंस है जो बुलवा रहा है, नहीं इस बार बहुत अच्छा लोगों ने नंबर लिया है, ये जुमला नहीं निकल पा रहा है कि बड़ी खुशी हुई, और अगर निकल भी रहा है तो सिर्फ यहीं से निकल रहा है, नीचे से नहीं निकल रहा है, इन अंदर सहाबा का जो मिजाज हुजूर ने बनाया था ना, अंदर से निकलती थी बात। अगर वो कह रहे हैं खुशी हो रही तो खुदा की कसम अंदर से खुशी हो रही है। ये जो कैफियत अल्लाह के रसूल ने बदला था ना, वो कैफियत हम अपने अंदर पैदा नहीं कर पा रहे हैं। ये आप जितने मसाइल देख रहे हैं हमारे आपस में मुसलमानों के, उसकी बुनियादी वजह ये सब चीजें हैं छोटी छोटी जो हमको लेकर डूब गई हैं। हम कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह दाहिनी तरफ है, बाल लोगों ने इसका मकसद लिखा है कि अल्लाह मस्जिद में जितने दाहिनी तरफ लोग हैं सब पे सलामती हो। बाजू ऐसा आदमी हमारे है कि हम चाहते हैं कि इसका एक्सीडेंट में इंतकालिक हो जाना, आप बताओ दुआ भी कर रहे हो अंदर से एक्सीडेंट की भी दुआ, अल्लाह कौन सी बात तुम्हारी मानना, ये वाली मानना, ये यही वाली मानना, जबान वाली मानना कि दिल वाली मानना, कौन सी बात मानना आपकी? अंदर की कैफियत एक है, बाहर की कैफियत एक है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मिल रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम क्या मतलब है? दुआ दे रहे हो अल्लाह तुमको सलामत रखे, और फिर अंदर से भी है कि एक्सीडेंट में मर जाना तो अच्छा है। ये कैसा चक्कर चल पाएगा? ये कौन सा कैरेक्टर है? क्या ये सिर्फ मुनाफिक हुजूर के जमाने में? तो ये भी तो निफाकी है भाई, उनका निफाक और तगड़ा था, लेकिन ये भी निफाकी की किस्म है। कितनी मरता ऐसा होता है, बच्चे स्कूल में नोटबुक मार देते, इम्तिहान के टाइम में अच्छा बच्चे की नोटबुक गायब हो जाती, क्या भाई? वो बच्चा कह रहा है कि किसी तरह इसका नंबर कम आ जाना, ये हमारा कंपटीटर है, लिहाजा नीचे हो जाना, दुआ करते बुखार चढ़ जाए इसको, क्लास में ना, पर ये सारी चीजें हो रही हैं।
अच्छा वो बच्चे को कहां से सीखा? वो अम्मी अब्बू से सीखा है। वो अम्मी अब्बू जब जा गए अपने भाई के घर में, अच्छा सोफा सेट देखकर आए, तो घर में आकर के उस पर अंदर से हसद की बात हुई। वो अपनी लाइन में हसद कर रहा, आप अपनी लाइन में हसद कर रहे हैं। वो बच्चा तालिब इल्म है लिहाजा वो तालिब इल्म के लिहाज से हसद कर रहा है। वो दोनों पर मैं बला था हसदू, ए लोगो हसद नहीं करो। एक हदीस और सुनिए। ये सब वो की है जो मदीने में बयान करके अंदर से मारा निचोड़ के रख दिया सहाबा को। आपने फरमाया ला यहिल्लु लिमुस्लिमिन, किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं है अन यहजुरा अखाहू, कि वो अपने भाई से बात करना छोड़े फौका सलासति अय्यामिन, तीन दिन से ज्यादा। रवाहुल बुखारी, बुखारी की रवायत। कितने लोगों से हमारी बातचीत नहीं है, और जो नहीं बात कर रहे, दोनों नहीं बात कर रहे, दोनों कह रहे हम ही हक पर हैं। ये बताओ सही बात है? ये एक न एक तो गलत है ना भाई। दोनों दोनों ये समझ रहे हैं कि मैं की बात करना, मैं तो सच हूं। गलत कौन है? फरिश्ता गलत है? चलो मैंने मान लिया कि मैं सही हूं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं जन्नत की गारंटी देता हूं। किस बात पर? जो समझ ले कि मेरा हक है और फिर दस्तबरदार हो जाए, ठीक है मैं लड़ाई करना नहीं चाहता, ले जाओ तुम ही ले जाओ भाई। आपने फरमाया कि मैं जन्नत की गारंटी देता हूं ऐसे शख्स के लिए, आए मुझसे जन्नत का टिकट लेकर जाए। आज क्या मामला है? हमारा हक नहीं रहता, हम हक हक दायर के बैठे हुए के जाए कि अपना हक छोड़ने की बात, जहां हक भी नहीं है वहां भी हक दायर के बैठे हुए हैं। भाई से यह हदीस में आ रहा है कि मुसलमान मुसलमान से कैसे बात करना कैसे छोड़ दे, क्या नहीं है हमारे साथ यार? बड़े हम तो कहते हैं वो वली है इस दुनिया में, इस जमीन पर, जिसके किसी से ऐसे कहे जैसा हमारा कोई ऐसा है नहीं जिससे हमारी बातचीत बंद हो। वो वली है, जाओ उसको सलाम करो, उसके पास बैठो उठो, उसकी नजर को देखो, सवाब को देखने से सवाब मिलता। वो वली है इस वक्त का। वो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मुसलमान ऐसा नहीं। ये किसी पूरे सहाबा में किसी सहाबी के बारे में ऐसा नहीं था। एक दिन एक सहाबी कुरान गलत पढ़ रहे थे, पढ़ रहे थे सही, हजरत उमर ने समझा कि ये गलत पढ़ रहे हैं, हम क्या करेंगे, अंदर रख लेंगे। क्या बेटा बहुत बनता ना, गलत पढ़ रहा ना, अब जाकर मार्केट मुलना शुरू करेंगे। वो मौलाना साहब है ना, बहुत अपने आप को बनते हैं, हालांकि कुरान गलत पढ़ते हैं। इससे नहीं बोलने का है कि देखो भाई मैं ये बात गलत, हर मसले का क्या है कि आप उससे फौरन बात करें कि भाई आपके बारे में मुझे गलत फहमी हुई है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के समझते वो गलत पढ़ रहे थे, हजरत उमर पीछे तो पकड़ लिए, क्या बा कुरान गलत पढ़ता है? उन्होंने कहा नहीं, तो कहा नहीं गलत पढ़ रहे। उन्होंने कहा सही पढ़ रहा हूं। कहा तुम पढ़ो। इन्होंने एक स्टाइल से पढ़े, वो एक स्टाइल से पढ़े। अब ये कह रहे तुम गलत, वो कह रहे तुम गलत, दिल में नहीं रखे। कहा अल्लाह के रसूल के पास चलते हैं, चल सुप्रीम कोर्ट मौजूद ही है। अल्लाह के रसूल के पास आए, कहा अल्लाह रसूल हजरत उमर कहते हैं कि ये कुरान गलत पढ़ रहे हैं। कहा पढ़ो भाई। पढ़ा। खुद उन्होंने फरमाया नजर कुरान हा कदा, कुरान तो ऐसे नाजिल हुआ जैसे ये पढ़ रहा। अब हजरत उमर के पैर से जमीन सरक गए, अरे अल्लाह के रसूल ये अप्रूवल दे दिए ना, आप क्या होना। कहा अच्छा तुम पढ़ो उमर। हजरत उमर रजी अल्लाह तो पढ़े। कहा नजर कुरान हा कदा, कुरान तो ऐसे नाजिल हुआ है। कल असल मैं भी सही, ये भी सही। कहा दोनों सही पढ़ रहे हो। कैसे दिल की सफाई की है? अगर आएंगे इंसान आएंगी सारी बातें, लेकिन दिल को क्या करना है, साफ रखना है। ये सहाबा की आदत थी, दिल को साफ रखते थे। ये नहीं है कि हम उसके खिलाफ प्रोपेगेंडे करेंगे, गलती हुई है नहीं, फौरन जो बात हुई है फौरन उसको क्लियर किया गया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, दूसरी हदीस, मन काना फी हाजते अकी कान अल्लाह फी हाजते ही, रवाहुल बुखारी। मैंने आपसे कहा मौलाना, मैंने आपसे कहा कि भाई एक मुझे घर चाहिए, जरा घर तलाश करो। आप बताइए कोई भी नेकी अगर आप चाहते हैं तो तीन चीज की कुर्बानी मस्त है। कौन से सुनिएगा बात को, तीन चीजें जब तक वाकई नहीं होती आप किसी के लिए दुनिया में खैरख्वाही कर ही नहीं सकते। नंबर एक, आपका वक्त लगेगा। नंबर दो, आपके अपनी एनर्जी लगेगी, गाड़ी चला के जाना पड़ेगा, कभी पैदल जाना पड़ेगा।
نمبر تین پیسہ، کبھی تینوں لگتے ہیں کبھی دو لگتے ہیں، منیمم ایک لگنا ہی لگنا ہے. ہم کیا چاہ رہے ہیں؟ خیر خواہ، ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کروں. ایک ہائی وے پہ کسی کی گاڑی کی پنچر ہو جاتی ہے، اب وہ بیچارہ کنارے کھڑا ہو کر اسٹپنی لگا رہا ہے، پسینہ پوچھ رہا ہے، کیا چاہتا ہے؟ جو لوگ گزر رہے ہیں وہ اتر کر پوچھے، بھائی صاحب کیا پرابلم ہے، ہم کیوں کچھ مدد کر سکتے ہیں؟ وہ ہر گزرنے والے تو چاہتا ہے کہ لوگ ہم سے پوچھیں، کوئی رکتا نہیں. کیوں بیٹا؟ تم بھی ایسے ہی گزرے ہو گاڑی لے کر کے جب دوسرا پسینہ پوچھ رہا تھا، اس لیے آج تمہارے لیے بھی کوئی نہیں رکے گا. اگر تمہاری گاڑی پنچر ہوئی آج، تو اس کے پہلے دوسری پنچر ہو چکی، تم بھی رابطے سے گزر کر تم نے گاڑی روک کر کے کبھی اس کی مدد نہیں کی، لہٰذا آج تمہاری مدد کے لیے کوئی فرشتہ نہیں آئے گا. آتا فرشتہ، اترتا ہے فرشتہ، شرط یہ ہے کہ ہم بھی اترے ہوتے. آپ کے لیے اگر انسان نہیں بھیجتا تو رب فرشتہ بھیجتا کہ مدد اس کی کرو جا کر کے. ہر آدمی مزاجن چاہ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ لوگ خیر خواہی بلاہی کریں، لیکن ہم دوسروں کے ساتھ کرنے کے لیے تیار نہیں. یہ جب تک اللہ کا رسول فرما رہے ہیں کہ آپ، یہ تین چیزیں ہونی. اب آپ کسی کی حاجت، اللہ کا کہ اگر تم کسی مسلمان کی یا کسی بندے کی حاجت پوری کرو، پروردگار عالم تیری حاجت پوری کرے گا. یہ ہمارے دل میں بات بیٹھ ہی نہیں پا رہی ہے. صحابہ مرے جاتے تھے ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے. واقعہ ہے، جنگ کا موقع ہے، چار لوگ پیاسے ہیں، پانی لے کر کے آتا ہے ایک بندہ، ایک دم موت کا عالم ہے، ان کے منہ میں پانی ڈالنا چاہتا، کہ نہیں مجھ سے زیادہ وہ پیاسے، پہلے ان کو پانی پلا دو. ہم کریں گے؟ اچھا یہ ہوتا کب ہے؟ اس میں ہمارا بھی فالٹ ہے، ہمارا سے ملاز، ہم جیسے لوگ جو تقریر کر رہے ہیں، ہمارا کیریکٹر ایسا نہیں ہو پا رہا ہے. اللہ کے رسول نے کیا کیا تھا؟ وہاں سے بات بنتی ہے نا. ایک مرتبہ اللہ کے رسول بہت بھوکے تھے، 60-70 آدمی بیٹھے ہوئے تھے. اب وہ رہ رہا، نے کہا اللہ رسول بہت بھوک لگی ہے، پتھر باندھ رکھا ہے. اللہ کے رسول نے اپنا پیٹ کھلا، کہا وہ رہا دو بندھے ہوئے ہیں، کچھ نہیں کر، بیٹھ جاؤ، کچھ آ جائے گا دے دیں گے. وہ اتفاق سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے بیٹھ گئے، نبی کے ساتھ یہاں بیٹھے، وہ بائیں طرف سب سے آگے بیٹھ گئے. ایک صاحب لکڑی کے کٹورے میں بھر کے دودھ لے کر کے آئے. ابو ہریرہ خوش ہو گئے کہ سب سے پہلے ہم نہ ہی ملتا ہے، بولے سب سے زیادہ میں بھوکا ہوں، یا اللہ کے رسول بھوکے، دوج بھوکے اس میں سر. اللہ کے رسول کا سنت یہ ہے کہ جو داہنی طرف ہو پہلے اس کو پلاؤں گے، داہنی طرف والوں کو دے دیے. اب ابو ہریرہ کے تو اوپر سے نیچے تک جان ہی نکل رہی ہے کہ اب اگر داہنی طرف سے یہ 70 آدمی پیے تو یہاں آتے آتے بچتا کیا. وہ ایک پیا، خود نے فرمایا ڈھکن کو نہیں کھولنے کا ہے، ڈھکن ڈھاکے رہو، پیتے رہو جتنا تمہارا دل چاہے. موجودہ رسول اکرم، ایک پیا، دو پیا، تین پیا. اب ابو ہریرہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ چپکے لوگ منہ لگا رہے ہیں، اندر کچھ ہے وہ نہیں. اب وہاں گھومتے، اب یقینی بات ہے یہ بندہ تو سب سے لاسٹ میں ہے نا، ادھر ایسے چکر چل، دیکھنے میں تو سب سے آگے لیکن حکمن سب سے بعد میں ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا. اب ابو ہریرہ کہتے ہیں میں جب کٹورا پکڑنے لگا نا، تو اس کی کوئی چیز اگر وزنی پکڑنی تو اس لحاظ سے پکڑیں گے، ہلکی پکڑنی تو اس لحاظ سے، یہ اس کو ہلکی سمجھ کر پکڑنے لگا، کٹورا بھاری. بہرحال ابو ہریرہ پی لیے، کہو دو نے ڈھکن نہیں کھولنا.